हेलो। आइए दोस्तों, मेरे चैनल होम्योपैथिक फिजिशियन में आपका एक बार फिर से आज स्वागत है। मैं यानी डॉक्टर जेपी सिंह आप सबों को आज काली खांसी यानी कि हुपिंग कफ और उसके चमत्कारिक होम्योपैथिक इलाज के बारे में बताऊंगा। दोस्तों, काली खांसी को कुकुर खांसी भी कहते हैं और इससे ज़्यादातर बच्चे प्रभावित होते हैं। और बच्चों की काली खांसी की चोटी की चमत्कारिक औषधि है जिसका नाम है ड्रोसेरा। हाँ दोस्तों, ड्रोसेरा। इसमें काली खांसी का दौरा होते ही खांसी का दूसरा दौरा आरंभ हो जाता है। खांसते खांसते बच्चों की सांसें रुक जाए, गला घुटने लगे, आधी रात को खांसी बढ़ जाए, गले में खराश होने लगे, बोलने, खांसने और यहाँ तक कि हंसने पर खांसी और जोर पकड़ ले, खांसी के रुकते ही उल्टी यानी कि कै होने लगे, खांसी में कुत्ता के भौंकने जैसी आवाज निकले, खांसते खांसते नाक से खून निकल आए, शरीर पसीने से भीग जाए इत्यादि, इन तमाम लक्षणों की एकमात्र औषधि है ड्रोसेरा क्यू। जी हाँ दोस्तों, उपर्युक्त बताए गए तमाम लक्षणों का एकमात्र रामबाण औषधि है होम्योपैथिक ड्रोसेरा क्यू। अगर किसी को भी उपर्युक्त लक्षणों से ग्रसित पाएं तो उसे ड्रोसेरा क्यू की 10 बूंद की मात्रा 2 चम्मच ताजे पानी में मिलाकर दें। उसे शीघ्र आराम मिलता दिखेगा। दोस्तों, चूंकि ड्रोसेरा एक पॉलीक्रेस्ट रेमेडी है, इसका प्रभाव शरीर में बहुत समय तक रहता है, इसलिए इस औषधि को बार बार ना दें। खांसी उठने पर ही इसके सेवन की सलाह दें। तो आइए दोस्तों, इस दवा का फोटो भी लगा देता हूं ताकि इसे आप आसानी से ढूंढ सके। ये रहा ड्रोसेरा क्यू का फोटो। जी हाँ, तो दोस्तों याद रखें, खासकर बच्चों में होने वाली हुपिंग कफ, काली खांसी या कुकुर खांसी जैसी बीमारी के लिए ड्रोसेरा एक रामबाण औषधि है जिसके तमाम विश्लेषण मैं कर चुका हूँ। उपर्युक्त लक्षण यदि किसी बच्चे में मिले तो उसे शीघ्र ही ड्रोसेरा क्यू सेवन करने की सलाह दें या खुद ड्रोसेरा क्यू की 10 बूंद की मात्रा 2 चम्मच ताजे पानी में मिलाकर उसे पिलाएं। उसे शीघ्र आराम मिलने लगेगा। और जब भी खांसी का दौरा हो, दवा का प्रयोग दोबारा से करें। इसे अनायास ही बार बार रिपीट ना करें क्योंकि इसका प्रभाव शरीर में बहुत समय तक रहता है। हाँ तो दोस्तों, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया इसे लाइक और सब्सक्राइब कर दें ताकि हर नया अपडेट यूं ही आप तक शीघ्र पहुंचता रहे। थैंक्स टू ऑल। आइए मिलते हैं अगले एपिसोड में एक और नई बीमारी और उसके होम्योपैथिक इलाज के साथ।